بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمتقين والنار للأوسين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين مولانا وسيدنا أبي القاسم محمد طيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين وقتلتهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون سبحان الله حضرات سلسلہ کلام اپنے ایک مخصوص رخ سے جاری و ساری ہے منصب اور منصب دار الہی ابھی تک جو آپ کی خدمت میں پہنچا ہے وہ منصب نبوت کے حوالے سے پہنچا ابھی اس کی دو مجلسیں اور تھیں جو ہم نے چھوڑ دی ہیں آج ہمیں منصب رسالت پہ بولنا تھا لیکن ہم منصب رسالت آج نہیں پڑھ پائیں گے بہت سے نوجوانوں کی خواہش یہ ہے آرزو یہ ہے کہ بس اب منصب امامت پہ مجلس پڑھی جائے میرے لیے تو بہت بڑا سخت مرحلہ ہے قیامت خیز مرحلہ ہے میرے لیے اس لیے کہ مجلس اسٹیپ بائی اسٹیپ تدریجاً منزل بمنزل کوئی بھی ٹاپک ہو وہ اپنے مراحل آخری مرحلے تک پہنچتا ہے ادھر کا ختم ہو جائے گا سب ادھر کا ختم ہو جائے گا بہرحال میں کوشش کروں گا کہ میں معاشرے کو سنبھالوں اگر مجھے یہ پہلے ہی پتہ ہوتا کہ آپ امامت پہ اتنا سننے کے لیے وہ ہیں تو میں پورا عشرہ ہی امامت پہ پڑھ دیتا مجھے محنت کرنی پڑتی رات دن تیاری یہاں ہی کرنی پڑتی لیکن منصب رسالت پہ صرف اور صرف ایک مجلس پڑھنی تھی منصب امامت پہ ایک مجلس پڑھنی تھی اس کے بعد جو آخری منصب ہے اس پہ گفتگو ہوتی اور عشرہ تمام ہو جاتا آج منصب رسالت ہم چھوڑ رہے ہیں تو باری ہے منصب امامت کی اگر ایک مجلس منصب امامت میں ہم پڑھیں گے تو پرسوں کی مجلس میں آپ کو وہ آخری منصب بتا دیا جائے گا اور اس کے بعد کیا ہوگا عشرہ ختم ہو جائے مگر ہم آپ سے وعدہ کر رہے ہیں چلیے اچھا ہے نوجوانوں کی بات مجھ تک پہنچی خوشی ہے کہ کم سے کم کسی چیز کے اندر تو یہ جو ہیں انٹرسٹڈ ہیں کہ یہ پڑھا جائے میں تھوڑا سا میں تعارف کرا دوں اور بہت جلدی میں منصب کی طرف آ رہا ہوں میں سمجھ رہا ہوں کہ آپ منصب امامت سے کیا سمجھ رہے ہیں اب دیکھیے آج ہم کیا پڑھتے ہیں امامت کے حوالے سے پہلا منصب ہے نبوت کا ارشاد ہوا کہ اے آدم ہم تم کو نبی بنا رہے ہیں مگر رسول نہیں بنا رہے ہیں نبی میں اور رسول میں فرق ہے نبی ہوتا ہے خبر دینے والا رسول ہوتا ہے پیغام پہنچانے والا تو آدم خالی تم نبی ہو رسول نہیں ہو منصب اب بڑھا کہاں آ کے بڑھا جناب نوح تک معاملہ آیا اور اللہ نے کہا کہ نوح ہم تمہیں دو منصب دے رہے ہیں منصب نبوت بھی
और मनसब रिसालत भी। जनाब आदम के पास खाली एक मनसब है, जनाब नूह तक जब बारी आई तो इन्हें दो मनसब दिए गए, मनसब नबुवत और मनसब रिसालत। बात आगे, बस इतना ही बोलूँगा रिसालत पे, इससे आगे मुझे अब नहीं बोलना। बात आगे बढ़ी, एकदम से सारे मनसब नहीं दिए गए, मनसबदारों ने बड़ी जाफिशानी की है, बड़ी मेहनतें की हैं, तब जाके एक एक मनसब बढ़ता गया, दिल लगाते रहिएगा। बात जनाबे इब्राहिम तक आई, अब अल्लाह ने एक मनसब और बढ़ाया। क्या कह रहा है इब्राहिम, हम तुम्हें तीन मनसब दे रहे हैं, तुम नबी भी हो, तुम रसूल भी हो, हम तुम्हें अब इमाम बना रहे हैं। यह है इमामत पुरानी। क्या कह रहा हूं भाई, तवज्जो दे रहे हैं आप? तो मामला क्या हुआ, उधर एक मनसब, इधर दो मनसब, इधर तीन मनसब। तीन मनसब देने के बाद में कहा मगर तुम वो नहीं हो। क्या कहा मैंने, जिसके लिए मैं मेहनत कर रहा हूं चांद रात की मजलिस से लेकर अब तक, वो आखिरी मनसब मैं बताऊंगा, मगर कोशिश करूंगा कि मैं आखिर ही मैं आपको बताऊं। तो वो तीन मनसब इनके पास, दो मनसब उनके पास, एक मनसब उनके पास। बात जनाब इब्राहिम तक आ गई और इशाद परवरदिगार आलम होता है कि हमने इब्राहिम का चंद कलमात के जरिए इम्तिहान लिया, इम्तिहान लिया। क्या लिया? इम्तिहान लिया। फअतम्महुन्ना, बताएं आप, जब वो इम्तिहान में पास हो गए, कामयाब हो गए, 100 में से 100 नंबर ले आए। देखिए इमामत का मनसब इतना हल्का नहीं है, जिसे चाहे और जिसे चाहे दे दिया जाए। क्या कह रहा हूँ भाई, इतना मनसब तो मनसब जली है इमामत। देखिए इमामत अगर मिलती है तो कैसे मिलती है, पहले मरहला जनाब इब्राहिम का है इमामत का। इब्राहिम की इमामत समझ में आएगी तो अली की इमामत समझ में आएगी। सलवात पढ़ें मिल जुलकर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। इब्राहिम, उसके बाद अल्लाह कहता है कि हमने काला इन्नी जाहिलो का लिन्ना से इमामा, कि इब्राहिम हमने तुम्हें लोगों का इमाम बनाया। मनसबे इमामत अगर इब्राहिम तक पहुंचा तो कितनी कमाल एहतियात के साथ ऐलान हो रहा है, हमने तुम्हें लोगों का इमाम बनाया है, लोगों का इमाम बनाया है। इसका मतलब समझ में आया कि अली की इमामत में और इब्राहिम की इमामत में फर्क है क्या, या इब्राहिम की इमामत में और 12 इमामों की इमामत में फर्क है क्या? क्या एहतियात है कुरान की, है ना, इन्नी जाएलो का लिल्ला से इमामा, इब्राहिम हम तुम्हें लोगों का इमाम बना रहे हैं। तो जिसे लोगों का इमाम बनाया जाए उसे इब्राहिम कहा जाता है, जिसे कायनात का इमाम बनाए उसे अली कहा जाता है। सलवात पढ़ते हैं मिलजुल के मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। कायनात के इमाम को अली कहा जाता है, लोगों का इमाम जनाब इब्राहिम है। और तवज्जो दें आप आगे, अच्छा कब दिया, कितने इम्तिहान हुए, कम से कम 100। ये रिवायत एक मैंने भी पढ़ी है, ये भी इम्तिहान, ये भी इम्तिहान, ये भी इम्तिहान। जैसे ही अल्लाह ने कहा कि हम तुम्हें लोगों का इमाम बना रहे हैं, फौरन जनाब इब्राहिम ने कहा काला व मिन ज़ुर्रियती, परवरदिगार के ये ओहदा इमामत मेरी नस्ल में रहेगा, मेरी औलाद को मिलेगा। क्या कह रहा हूँ भाई, मिलेगा। तो अल्लाह ने कहा काला ला यनाल वाहिद ज़ालिमीन, कहा हाँ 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 देंगे, मगर इतना याद रखना कि ये ओहदा इमामत ज़ालिम तक नहीं पहुँच सकता। जालिम किसी भी हाल में इमाम नहीं हो सकता। अब जुल्म की तारीफ कुरान में दो तरीके से है, तवज्जो दीजिएगा,
तर्क औला को भी कुरान में जुल्म कहा गया है, ये इस्तेलाह कुरान है। कुरान का जालिम वो जालिम नहीं है कहीं कहीं जहां तर्क औला में इस्तेमाल हुआ है, जिसे हम और आप जालिम समझते हैं, जो हमारे माशरे में जालिम होते हैं या सोसाइटी में या मुल्क में जालिम होते हैं, यहां मुराद वो जालिम नहीं है। यहां तर्क औला को भी जुल्म कहा गया है। बात तो लानी ना हो जाए, मैं साफ तो कर दूं बात को। जनाब आदम और जनाब हव्वा ने क्या कहा था फल खाने के बाद, और जब उन्हें दुनिया में भेजा, रब्बना ज़लमना अन्फुसना, परवरदिगार हम दोनों ने अपने नफ्स पे जुल्म किया है। याद रहे आप, एक आयत सुनी तर्के औला की, ला तक़रबा हाज़िही शजरा फ़तकूना मिनज़ ज़ालिमीन, देखो इस शजरे के करीब ना चले जाना वरना तुम ज़ालिमीन में से हो जाओगे। एक जालिम समझ में आया। जनाब यूनुस की तस्वीर याद है जो मछली के पेट में कही थी, है उसमें भी एक लफ्ज आया इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, कि मैं जालिमीन में सो गया। इसका मकसद क्या है? ये तर्के औला कुरान में दो को जुल्म कहा गया है, जागते रहिएगा भाई। तर्के औला को भी जुल्म कहा है, और इन्ना शिर्कल लज़ुल्मुन अज़ीम, और देखो शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। क्या कह रहा हूं भाई, शिर्क किसे कहते हैं? किसी का खुदा को शरीक करार देना, खुदा के अलावा भी किसी और चीज का इकरार करना, खुदाई में शामिल करना, ये शिर्क है। बुतों को पूजना ये शिर्क है कि नहीं? तौहीद का इनकार करना ये शिर्क है। क्या कह रहा हूं भाई कि अल्लाह एक नहीं है, अल्लाह क्या ही है, तो ये शिर्क हो जाएगा। कोई और भी है जो साथ में काम करता है, ये शिर्क हो जाएगा। बुतों को पूजना ये भी शिर्क है। अल्लाह क्या कह रहा है कि ला यनालो अहदी ज़ालिमीन, देखो हमारा ये ओहदा इमामत ज़ालिमीन तक नहीं पहुंचेगा। अब चाहे वो तर्के औला की बुनियाद पर जुल्म हो या शिर्क की बुनियाद पर जुल्म हो, अल्लाह ने ये नहीं कहा कि एक दिन शिर्क किया हो, दो दिन शिर्क किया हो, एक हफ्ते शिर्क किया हो, कोई कैद आयत में नहीं रखी है। शिर्क तो शिर्क है, एक बार कर लिया बुतों को सजदा या साल भर करते रहो, मैं क्या कह रहा हूं भाई, तो शिर्क और शिर्क इमामत नहीं मिलने वाली है। अब दुनिया यही से सोचे कि जब आदम जैसा नबी तर्के औला की बुनियाद पर इमाम ना बन सका, तो जिनकी आधी आधी जिंदगियां भूत पूछने में गुजर गई हो, सलवात पढ़ते हैं मिलजुल के मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, वो इमाम कैसे बन जाएंगे भाई? बाबा से बोले सलवात पढ़े मिलजुल के मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। छोटे से यानी तर्क औला की बुनियाद पे भी इमामत नहीं मिलने वाली है। यही वजह है कि आदम को नबी बनाया, इमामत कहाँ है? गौर करें आप, तो ये मामला है इमामत का। काका अल्लाह व मिन ज़ुर्रियती, घबराइए नहीं, मैं मिजाज जानता हूँ, आ रहा हूँ वहीं पर, चूँकि ये इब्तदाई मरहला है। काला ला याना लो अहदिस ज़ालिमीन, काला व मिन ज़ुर्रियती, परवरदिगार क्या ये ओहदा इमामत मेरी नस्ल में रहेगा? ये जनाब इब्राहिम कह रहे हैं, इब्राहिम जैसा इमाम। एक मरतबा अल्लाह ने कहा कि हाँ, मगर ज़ालिमीन तक नहीं पहुँचेगा। अच्छा ये बताइए, इससे पहले कितने ओहदे मिल चुके हैं मनसब जनाब इब्राहिम को? दो और है ना, नबूवत है, रिसालत है। तो जब इमामत मिली तब कहा कि मेरी औलाद को देगा, जब नबूवत मिली तब नहीं कहा कि परवरदिगार कि ये औदाए नबूवत मेरी औलाद को देगा, जब रिसालत मिली तब नहीं कहा कि ये औदाए रिसालत मेरी इमाम मेरी नस्ल में रहेगा। जैसे ही इमामत मिली फौरन कहा का लव मिन ज़ुर्रियती, परवरदिगार का ये औदा इमामत मेरी नस्ल के अंदर भी रहेगा। मैं कहूँगा इब्राहिम ये फलसफा क्या है, आपने औलाद के लिए नबूवत मांगी ना रिसालत मांगी, आखिर इमामत ही क्यों मांगी है? ज़रा जाग जाइएगा। कहा कि मैं न नबूवत मांगूंगा न रिसालत मांगूंगा, मैं मांगूंगा तो इमामत मांगूंगा, इसलिए कि ये तो मुझे भी पता है कि नबूवत खत्म होने वाला मनसब है, रिसालत खत्म होने वाला मनसब है, इमामत वो मनसब है कि जिसका सिलसिला कयामत से जुड़ा हुआ है। सलावत पढ़ दे मिलजुल के मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। कयामत का मनसब जो है, इमामत का जो मनसब है,
वो कयामत तक जाएगा। देखिए कयामत पे याद आया एक जुमला, 2012 में कयामत आ रही थी या नहीं, न्यूज के ऊपर आ रहा था कयामत है, जो खाना है वो खा लो, जो पीना है वो पी लो, जो पहनना है वो पहन लो, रात को सोओगे तो सुबह कयामत ही में आँख खुलेगी। क्या कह रहा हूँ भाई है? अच्छा देखिए, और ये इसकी चर्चा बहुत रही, हर न्यूज़ पे, हर अखबार पर, पूरी दुनिया लरज रही थी, कयामत आ रही है। इसलिए कहता हूँ कि आप अपनी किस्मत पे नाज करें कि आप कौन से मसलक से हैं। क्या कह रहा हूँ भाई है, पूरी दुनिया में कपकपी तारी थी, घबराहट थी, रातों की नींद उड़ गई, दिन का चैन खो गया, कयामत आ रही है। मगर इतनी बड़ी कायनात में एक शिया कौम ऐसी थी कि जिसे इतना इत्मीनान था, है इतना इत्मीनान था कि क्योंकि दुनिया को बेचैनी क्यों थी और हमें सुकून क्यों था, इस अकीदा इमामत ही ने तो सुकून दे रखा था। अरे क्या कह रहा हूँ, इस इमामत ही ने तो हमें सुकून दे रखा था, पूरी दुनिया के लिए कयामत थी, मगर हमारा बच्चा जानता था कि कयामत सन 2012 में आएगी नहीं, इसलिए कि हमारा अकीदा ये है कि पहले इमामत आएगी बाद में कयामत आएगी। सलावत पढ़ दें मिलजुल के मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, पहले इमामत आएगी उसके बाद कयामत। पहले इमामत है बाद में कयामत है, समझ रहे हैं आप, और उनकी तो कयामत ही है जो इमामत के कायल ही नहीं है, है? कयामत है भाई। बहरहाल तवज्जो दीजिएगा, इमामत बात को मैं चैन मिलाऊं, ताकि इम्तिहान क्या है, सबसे सख्त इम्तिहान कौन सा था, बेटे के गले पे छुरी का चलाना। देखिए दुनिया में और हम में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है, लोग शख्सियतों को देख के उसूल बनाते हैं, हम उसूल देख के शख्सियत बनाते हैं। कोई बात कह दी मैंने भाई है, दुनिया शख्सियतों को देख के उसूल बनाती है, हम उसूल देख के शख्सियतें बनाते हैं। इमामत उधर भी है इधर भी है, ये अलग बहस है कि वो तसव्वुर इमामत क्या है, ये मैटर अलग है, वो अदर है। आप इमामत हमसे दुनिया पूछे कि अकीदा इमामत क्या है और क्या मेयारे इमामत है, हमारे यहाँ दो रकत नमाज पढ़ाने वाला भी अगर इमाम है तो हम हरकस और नाकस को इमाम नहीं मानते है, अच्छी तरीके से देखते हैं, ठोक बजा के देखते हैं कि अदालत है कि नहीं है, क्या कह रहा हूँ, शियासना शरी है कि नहीं है, गुलाम तो नहीं है, आज़ाद है कि नहीं है, नमाज पढ़ाने के कायल है कि लायक है कि नहीं, वो हराम काम तो नहीं करता है, वाजिब को छोड़ता तो नहीं है, कदमों में सर हर किसी के नहीं दिया जाता। अरे क्या कह रहा हूँ भाई, हर किसी के कदमों में सर नहीं दिया जाता, अच्छी तरीके से क्यों, क्योंकि सेहत नमाज के लिए जरूरी है, नमाज सही होने के लिए जरूरी है कि ये सब चीजें देखो, कितनी देर के लिए इमाम मुसल्ले पे खड़ा होता है, सुबह की दो रगत के लिए, ज़ोहरैन की आठ रगत के लिए, मग़रिबैन की सात रगत के लिए, और इतनी कमाल एहतियात रखी गई है कि ये भी देख लो ये भी देख लो ये भी देख लो, ये चीज खड़ा उतरता है तो इसके कदमों में सर रखना। अब दुनिया ये इमामत जो है इमाम मजाजी है, ये मजाजी इमाम है, तो जब हम मजाजी इमाम के लिए इतनी एहतियात से काम लेते हैं कि जिसके पीछे नमाज पढ़ते हैं उसे देखते हैं कि ऐसा ऐसा है कि नहीं, तो दुनिया हमारा मेयार पहचाने कि जिसे पूरी जिंदगी के लिए इमाम मानेंगे उसमें क्या नहीं देखेंगे, हम इस्मत उसमें देखेंगे, मौजज़े उसमें देखेंगे। क्या कह रहा हूँ भाई है, पूरी जिंदगी के लिए इंतखाब इमामत में धोखा न खा जाना, इसलिए कि दुनिया ने बड़े बड़े धोखे खाए हैं इंतखाब में, हर एक जो है रहबरी के लायक नहीं है, हर एक जो है इमामत के फराइज अंजाम देने के लायक नहीं है। इमामत
इधर 12 का सिलसिला, उधर 4 का सिलसिला। आप उधर 4 इधर 12, बात समझ में आ रही है? मगर चारों की फिक अलग है। एक मसले में एक मुस्तहब कह रहा है, एक मकरूह कह रहा है, एक हराम कह रहा है। अल्लाह अकबर है। 4 इमाम और 400 इख्तलाफ, 4 इमाम में 400 इख्तलाफ। ये शर्फ हमें ही हासिल है कि 12 है मगर कोई इख्तलाफ नहीं है, 12 है मगर कोई इख्तलाफ नहीं है। ये पूरी कायनात में हमें छूट दी गई है। अगर 12 इमामों में से तुम्हें किसी इमाम का कौल याद आ रहा हो और तुम्हें ये याद ना हो कि ये कौन से इमाम ने कहा है, चौथे इमाम ने कहा है या पांचवें इमाम ने कहा है, छठे ने कहा है या सातवें ने कहा है, तो ये हमें इजाजत दी गई है। तुम किसी भी इमाम का ले दो, नाम ले दो, कह दो कि ये सातवें ने कहा है, कह दो कि ये आठवें ने कहा है, कह दो कि ये तीसरे ने कहा है, कह दो कि ये पहले ने कहा है। ये छूट हमारे लिए क्यों है? ये इसलिए छूट है, अगर पहले की जगह आठवां भी होता तो वो वही कहता जो पहले ने कहा है। सलावत हो दे जुगे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। इससे बेहतर अंदाज में सलावत पढ़े मिलजुल के मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। ये है इमामत, मिजाज एक, रंग एक, ढंग एक। और अजीज आने की रामी, इमामत इमामत होती है, चाहे बचपना हो या जवानी हो या बुढ़ापा हो। एक शरफ एक सहाबी रसूल को मिला है जो हदीस किसा के रावी हैं, जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी। सुनिए इमामत क्या है। चूंकि ये सारे का सारा घराना, क्या कह रहा हूं भाई, है बड़ी अजमतों का मालिक है। जनाब रसूल इस्लाम ने कहा कि जाबिर देखो हम दुनिया से चले जाएंगे, मगर देखो मेरा पांचवा नायब आएगा उसे मेरा सलाम कह देना। देखिए कैसी हमाहंगी है रिसालत और इमामत के मिजाज में। क्या कहा मैंने, हैं चाल एक, रफ्तार एक, गुफ्तार एक, किरदार एक, यह है इमामत। जमाना गुजरता रहा, इमाम की शहादत होगी तीसरे इमाम की। जाबिर इस फिराक में फिरते रहे कि कब मेरे रसूल का पांचवा नायब आएगा। जंगलों में जाके ढूंढते थे इमाम मोहम्मद बाकी को। जाहिरी तौर पे इमामत दुनिया में नहीं थी अभी, लोग दीवाना कहने लगे थे, मैं कोई बात कह रहा हूं, लोग मजाक उड़ाने लगे थे कहके कब आएंगे, कहाँ है वो, आते क्यों नहीं है, तुम इतने ज़ईफ हो गए इंतज़ार करते करते। तो आज जो यकीदा इमामत पे हमले हो रहे हैं और दुनिया हमारे इमामत का मजाक उड़ा रही है, तो जिस तरीके से बाकिर आए हैं ऐसे मेहदी भी आएंगे। क्या कह रहा हूँ भाई, उस जमाने में भी अकीदे पे हमला हुआ कि कहाँ चले गए जाबिर तुम्हारे इमाम, आते क्यों नहीं है, तुम रोते हुए फिरते हो, जंगलों में वीरानों की खाद छानते फिरते हो, तो अगर हैं तो वो आते क्यों नहीं, मगर दुनिया को अभी क्या पता। जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी सरे राह बैठे हुए थे, पांचवे इमाम का जमाना आया, वादरे आप, तो जाबिर की आंखों से तो दिखता नहीं था, ऐसी बात, इतनी तवील उम्र थी, आंखों की बिनाई जा चुकी थी, सरे राह बैठे हुए हैं। पांचवे इमाम का गुजर हुआ, कदमों की आहट जाबिर के कानों तक पहुंची, है कहा के जाने वाले जरा पलट। क्या कह रहा हूं भाई, अब जो इमाम पलट के आए, कहा के क्या बात है, कहा कि तुम मेरे इमाम हो क्या, मैं महसूस कर रहा हूं कि आप फरजंद रसूल मोहम्मद बाकिर हैं।
ताकि हम अगर जादू तुमने पहचान कैसे लिया, तुम तो देख नहीं सकते। कहा कि तुम्हारे कदमों के चलने का अंदाज ऐसा ही है जैसे रसूलुल्लाह चला करते थे। अल्लाह हू अकबर है, जैसे रसूलुल्लाह चला करते थे आपके कदमों का अंदाज चलने का आहट बिल्कुल सेम वही है। बातें होती रही, कहा कि मौला हाथ करीब लाइए। जाबिर से मुसाफिरा किया, जाबिर ने आंखों से मलना शुरू किया, रोना शुरू किया। कहा कि मौला बड़े ताने खाए हैं, दुश्मनों ने मुझे बड़ी जिल्लत और खारी की निगाहों से देखा है, मैंने बयाबान की खाके छानी है। देखिए ये है जाबिर और वो है इमामा। तवज्जो चाहता हूँ अज़ीज़ाने गिरामी, जितने अफराद बैठे हुए हैं, अब इमामत पे भी तो जाहिर होना चाहिए कि ये इमाम है। अभी तो बस इतना कह के जाबिर रोने लगे। इमाम ने कहा कि जाबिर खैर खैरियत बाद में पूछना, पहले मेरे नाना का सलाम तो पहुंचा दो। सलवात पढ़ते मिल जुके मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, मेरे नाना का सलाम पहुंचा। अजीज आने गिरामी, चार इमाम, 400 इख्तलाफ, इधर 12 हैं। जनाबे वाला हुआ ये कि अल्लामा हिल्ली का नाम सुना है? जनाबे अल्लामा हिल्ली के ज़माने में एक बादशाह था, और बात इस चीज़ पे छिड़ी कि किनके इमाम बरहक हैं, हमारे यानी हमारे या वो। 4 या 12 इधर रहिएगा भाई। मनाजरा का वक्त बिल्कुल मुकर्रर हो गया, दरबार में मनाजरा होना था। उधर से चारों फिक के आलिम थे, शाफई, हम्बली, मालकी, हैं हनफी, ये चारों के चारों दरबार था। का वक्त मुकर्रर, जैसे आपका बिल्कुल फिक्स टाइम है ना, 9 बजे मिंबर पर बैठना ही बैठना है, ऐसे वो भी टाइम फिक्स था कि इतने बजे आ जाना, मनाजरा इतने टाइम पर शुरू हो जाएगा। दलीलें दी जाएंगी किसके इमाम बरक हैं, किसके इमाम बरक नहीं हैं। जनाब अल्लामा हिल्ली थोड़ा देर से पहुंची। जब सब दरबार सज गया और इंतज़ार होने लगा और अल्लामा हिल्ली को आने में देर हो गई, तो अल्लामा ने भाई वो सब कहना शुरू किया कि साहब ये क्या आएंगे और ये क्या इमामत तो मुनाजरा करेंगे, और ये तो हमेशा ऐसे हैं और यूँ हैं, फलां हैं, हक होते तो आते नहीं। क्या कह रहा हूँ भाई, ये बातें हो रही थी कि अल्लामा पहुंच गए। अल्लामा ने पहली ही नज़र में पूरे दरबार का जायजा ले लिया था। 12 साल की उम्र में मुज्तहिदुल अज़्म हो गए थे यार अल्लामा हिल्ली। 12 साल की उम्र खेलने कूदने की होती है। मैं इनका वाकया छोटा सा बताऊँ भाइयों के लिए, छोटे सा है बहुत। 12 साल की उम्र के अंदर जब मुज्तहिद बन गए तो ये पढ़ा रहे थे बैठे हुए से, लंबी लंबी दाढ़ी वाले पढ़ रहे बैठे हुए सामने। 12 साल की उम्र कितनी सी होती है भाई, इतनी लंबी लंबी लड़ी, 70 साल, 80 साल, 100 साल, 75 साल के ज़ईफ़ुल उम्र बैठे हुए पढ़ रहे थे, और सर पे अमामा रखा हुआ था। हैं पढ़ाते पढ़ाते चिड़िया कहीं से आई और आके टेबल पे बैठ गई, उन्होंने खट से अमामा उतारा और उस पर रख दिया, पढ़ाना शुरू कर दिया। कैसे सुनते हैं हम भाई, सुनिए। एक मरतबा इस शागिर्दों ने इश्काल खड़ा कर देगा, उस्ताद ये क्या आप पढ़ा रहे हैं, ये पढ़ाते पढ़ाते क्या? कहा कि तुम्हें इससे क्या मतलब है, मैं जो तुम्हें पढ़ा रहा हूँ वो मेरा इल्म है और ये मेरा बचपना है। अल्लाह अकबर है भाई, जाहिर सी बात है 12 साल की उम्र क्या होती है। तो उन्होंने पहली ही नज़र में पूरे दरबार पर नज़र डाली और एक ही नज़र में कौन कहाँ कहाँ बैठा है, कैसे कैसे बैठा है, फौरन दरवाजे सदर दरवाजे पर नालैन दर बगलैन, जूतियों को उठाया और बगल में दबा लिया, चले गए दरबार के अंदर। उलमा तो तड़प गए, कहा कि किस माजल्ला किस दीवाने को बुला लिया है, इसे तो जूतियां उतारने की तमीज नहीं है, तो ये इमामत पे क्या बहस करेगा। क्या कह रहा हूं भाई है, इसे जूतियां माहू उतारनी चाहिए, इन्हें क्या तमीज है वो करने की। अब जाहिर से बात है बादशाह भी बैठा है, उलमा भी बैठे हुए थे। एक मरतबा कहा कि आपको जूतियां बाहर उतारनी चाहिए थी, ये कहा लेके चले आए। कहा कि साहब मैंने एहतियात बरती, मैं इसलिए जूतियां अपने साथ में ले आया, इसलिए कि मैंने सुना है कि रसूल इस्लाम की बज्म से इमाम शाफई की जूतियां चोरी हो गई थी।
है, और जितने शाफई उलमा थे सब खड़े हो गए। वो तो अगर दिमाग होश में तो है, अरे कहां रसूल का जमाना और कहां शाफई का जमाना है, कहां रसूल का जमाना और कहां शाफई का जमाना। कहा तो मुझे इश्तबा हो गया, थोड़ा सा भूल गया होगा, तो इमाम मालिक की जूतियां चोरी हो गई होंगी। तो मालिक ही खड़े हो गए, क्या कह रहा हूं भाई, ताकि मालिक में और रसूल इस्लाम में तो इतने सौ साल का फासला है, क्या कह रहा हूं भाई, ताकि तो वो इमाम अहमद होंगे जिनकी चोरियां जूतियां चोरी हुई होंगी। कहा वो अब जो है वो खड़े हो गए, कैसे कैसी बातें कर रहे हो, इनमें और रसूल में तो जमीन और आसमान का फर्क है। कुल मिला के ये है कि किसी में 150 साल का फर्क निकला, किसी में 100 साल का फर्क निकला, किसी में 200 साल का फर्क निकला। मैं क्या कह रहा हूँ भाई, जैसे ही जब सबसे ये कहलवा लिया कि रसूल के जमाने में और इनके जमाने में तो 150 साल का फर्क था, इनके जमाने में और रसूल के जमाने में तो 200 साल का फर्क था, अल्लामा हिल्ली ने कहा कि हम मनाजरा जीत गए, हम मनाजरा जीत गए। एक मर्तबा उलमा खड़े हो गए, कहा कि कैसी बातें कर रहे हो, अभी तो इमामत पे बहस भी नहीं हुई, मनाजरा नहीं हुआ, और आप कह रहे हो कि हम मनाजरा इमामत का जीत गए। कहा कि जी बिल्कुल जीत गए। कहा कि दलील क्या, कि दलील तो सुन लो, तुमने उनको इमाम माना है जिन्होंने रसूल को देखा भी नहीं, हमने उन्हें माना जिनको रसूल ने अपनी गोद में खिलाया। सलावत पढ़ते हैं मिलजुल के मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, जिनको रसूल ने अपनी जबान चुसाई है, हमने उन्हें इमाम माना है कि जिनको रिसालत ने अपनी जबान चुसाई है। अल्लाह अकबर के बाद कहां से कहां पहुंच गई, ये सब कुछ थोड़ा मगर बाद में मशहूरिया के सबसे बड़ा इम्तिहान मैं वही हूं, बेटे के गले पे छुरी का चलाना। घर से निकले, देखिए इमामत आसान नहीं है, इमामत का मिल जाना। घर से निकले जनाबे हाजरा से, कहा कि हाजरा वो एक काम करो, रस्सी और छुरी दे दो। कहा कि कहां जा रहे हैं, कहा कि दोस्त ने दावत दी है। मगर भैया जब जब दावत का नाम आता है तो वही बिरयानी की प्लेट ही नजर आती है। भाई साहब ये वाली दावत नहीं है, दावत यानी बुलावा, समझ रहे हैं आप। कहा कि दोस्त ने दावत दी है, खलीलुल्लाह है ना, अरे क्या कह रहा हूँ भाई, खलीलुल्लाह है, खलीलुल्लाह यानी अल्लाह के दोस्त हैं। कहा कि मेरे वालियों वाली से इस रस्सी और छुरी का क्या होगा, अब एहतियात देखें आप। कहा कि हो सकता है कि तुम बज़बा करना पड़ जाए, हो सकता है कि तुम बज़बा करना पड़ जाए। इधर से इस्माइल की 9 या 10 साल की उम्र थी उस वक्त में, और जनाबे इब्राहिम के 99 साल या 120 साल, दोनों रिवायतें हैं, इतनी उम्र थी जनाबे इब्राहिम की, 9 या 10 बरस की जनाबे इस्माइल की उम्र थी। इधर रस्सी और छुरी लेके निकले, इधर से ये निकले, पीछे से वो आ गया। कौन आ गया जी, जिसके बारे में अभी तक समाप्त फरमाते आए हैं आप, क्या कह रहा हूं भाई है? अपने तकवे पे नाज न कर बैठना, इसलिए कि इसका इसकी रेंज बहुत बड़ी है। ये नबी के घर तक में आ गया, और आने के बाद में कहता है कि हाजरा क्या इत्मीनान से बैठी हो, तुम्हारे बच्चे को तुम्हारे शौहर कत्ल करने के लिए लेके गए हैं, घर से बाहर निकलो और बच्चे को बचा लो है। जनाबे हाजरा ने कहा कि ये कुछ मकरूह लहजा नजर आ रहा है, दूर हो जा मेरी नजर से, तू शैतान मालूम होता है। मैं कहूंगा बीवी आप ना आपके पास ना मनसब है, ना मनसबदार इलाही हो, क्या कह रहा हूं, ना मासूमा हो, ये आने वाले का पता कैसे चल गया कि ये शैतान है, दरअसल दिल लगा दीजिएगा, कहे ये आने वाला शैतान है। कहा कि देखो इसका लहजा बड़ा खतरनाक है, मैं लाख मासूमा ना सही, लाख मनसबदार ना सही, कम से कम एक मनसबदार की माँ हूं और एक मनसबदार की बीवी हूं।
क्या कह रहा हूं भाई, एक मनसबदार की बीवी हूं, एक मनसबदार की माँ हूं, कम से कम एक मासूम की बीवी हूं और एक मासूम की माँ हूं। इसका लहजा के लफ्ज बड़ी खतरनाक है। अरे मैं रसूल की बीवी हूं, क्या कह रहा हूं भाई, मैं रसूल की बीवी हूं और मुझसे आगे कह रहा है कि बाहर निकलो, बाहर निकलो। आपने जुमला लिया, कहा कि मैं इसके लहजे से समझ गई कि जो रसूल की बीवी को मैदान में लाने की बात करे वो शैतान के सिवा कोई हो ही नहीं सकता। सलावत पढ़ते हैं मिलजुल के मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, शैतान है ये। साहब जब यहाँ हरबा फेल हो गया तो वहां से निकला तो घूम के जनाब इस्माइल के पास आया, कहा के साहबजादे कहाँ चले जा रहे हो, कहा के क्यों, कहा के पता भी है कत्ल करने के लिए लेके जा रहे हैं और माजल्ला माजल्ला तुम्हारे अब्बा का दिमाग, मैं वो जुमले नहीं कह सकता नबूवत के लिए जो शैतान ने कह दिया, इशारे से समझ जाइए बस आप कि थोड़ा सा दिमाग। जैसे ही उसने ये कहा फौरन जनाब इस्माइल ने कहा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, नजर दूर हो जा मेरी नजर तो मुझे शैतान मालूम होता है। मैं कहूंगा साहबजादे कितनी कम सनी के अंदर, क्या कह रहा हूँ भाई, ये परख कि ये तुमने पहचान लिया ये शैतान है। कहा कि भाई इसके जुमले बड़े खतरनाक है, ये नबी के दिमाग पे हमला कर रहा है, तो जो नबी के दिमाग पे हिजियान या हमला कर बैठे है तोहमत लगा दे वो शैतान है। बात आगे बढ़ी। अच्छा हुआ क्या था, इमामत देखिए अभी मिली नहीं है इमामत, 3 दिन मुसलसल ख्वाब में दिखाया इस्माइल को ज़बह करते हुए। 1 दिन देखा, सुबह उठे तवक्कुफ इख्तियार किया, सोचा कि ये ख्वाब तो नहीं है, पूरा दिन गुजर गया इसी में तश्वीश में। रात को दूसरी रात आई बिस्तर पे सोए, रात को फिर ख्वाब दिखाया, सुबह फिर उठे फिर तवक्कुफ इख्तियार किया, तीसरी रात में फिर ख्वाब दिखाया, क्या कह रहा हूँ भाई, फिर ख्वाब दिखाया। सुबह जो हुई तो इस्माइल को बुलाया और बुलाने के बाद में कहा कि मेरे लाल मैं ख्वाब में मुसलसल 3 दिन से देख रहा हूँ कि तुम्हें ज़बह कर रहा हूँ, फंजुर मा जाता रहा, ज़रा बताओ कि इसमें तुम्हारी क्या राय है। तो फौरन जनाब इस्माइल ने कहा कि या अबतीफ अल मातूमर, अब्बा जान जो आपने देखा है उसे कर दिखाइए। देख रहे हैं आप, देखिए 3 दिन ठहर कर कहा कि मैं तुम्हें ज़बह कर रहा हूं, इस्माइल ने फौरन कह दिया कि अब्बा जान आप इसे कर दिखाइए, सत्यजदूनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन, अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। ये कुरान है, कुरान, आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। मेरा कहने का मतलब यह है कि इब्राहिम ने 3 दिन के बाद क्यों कहा, इस्माइल ने फौरन लब्बैक क्यों कहा, कम से कम कहना चाहिए था ना कि अब्बा जान जब आपने 3 दिन के बाद में कहा है तो कम से कम मुझे 3 घंटे का तो टाइम दीजिए, ये तो ज़बह होने का मामला है, मैं सोच तो लूँ समझ तो लूँ। मैं क्या कह रहा हूँ भाई, है ना, जो 3 दिन के बाद कह रहे हो मुझे 3 दिन का वक्फा तो दो, 3 घंटे का तो वक्फा दो। जैसे इब्राहिम ने 3 दिन के बाद कहा, इस्माइल ने फौरन लब्बैक कहा, तो इसमें ना कोई नक्शे इब्राहिम है, कोई ऐब नहीं है कि इब्राहिम ने 3 दिन के बाद में कहा, और ना इसमें कोई कमाल है इस्माइल है, ना इसमें कोई ऐब है इब्राहिम का कि 3 दिन के बाद कहा, और ना कोई इसमें कमाल है इस्माइल है कि उन्होंने फौरन लब्बैक कहा। कहा कि आप कर दिखाइए इस काम को, मामला कुछ और ही है, इसलिए कि नूरे मोहम्मद सुल्बे इब्राहिम से निकलकर सुल्बे इस्माइल में मुंतकिल हो चुका था, तो ये नूरे मोहम्मद था जो अंदर से आवाज दे रहा था कि इब्राहिम इसे ख्वाब ना समझना, ये हकीकत है। सलावत पढ़े मिलजुल के मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, ये हकीकत है, इसे ख्वाब न समझना, ये हकीकत है। कुर्बानी हो गई, तुम आ गया, सब कुछ मुझे नहीं पाना,
अब कहा कि हम तुम्हें लोगों का इमाम बना रहे हैं। इमाम कायनात के तमाम उलूम पे हावी है, साइंस हो, मैथमेटिक्स हो, इंग्लिश हो, कोई भी फ्रांसीसी हो, कोई सी भी जबान हो, इमाम तमाम जबानें जानता है। इमामत को तो धोखा दिया ही नहीं जा सकता। हम ये समझते हैं कि हम कुछ भी कर गुजरे और हमारे ऊपर इमामत की निगाह नहीं है, इमाम सब देख रहे हैं, गायबत में बैठे बैठे सब देख रहे हैं, कौन क्या कर रहा है, कहाँ जा रहा है, कैसे उठ रहा है, कैसे बैठ रहा है, बाजार में क्या हो रहा है, मार्केट में क्या हो रहा है, घर में क्या हो रहा है, वो सब कुछ इमाम की नज़रों के अंदर है। इसलिए कि ये पावर अल्लाह ने इमाम को दी है, ये पावर दी है अल्लाह ने इमाम को, समझ रहे हैं आप। तो मसला इमामत में बड़ा एहतियात है, बड़ी एहतियात है, समझ रहे हैं आप। जिस वक्त इमाम गैबते सुगरा में थे और चार नायबीन थे इनके, सुनिए इमामत क्या है, किसे इमाम कहते हैं, तो उस दौर में चुके इमाम ने कहा था कि देखो मैं गैबते सुगरा में जा रहा हूं, लिहाजा लोगों से मिलना जुलना बंद हो गया, मखसूस चार नायब रहे, एक के बाद एक, इनके बाद ये, इनके बाद ये, इनके बाद ये। उस दौर में होता क्या था, उस दौर में ये होता था कि जो लोग इमाम तक नहीं पहुंच पाते थे वो अपने अपने सवाल लिखते थे और नायब इमाम को दे दिया करते थे। दुनिया कान खोल के सुन ले कि ये शियत का अकीदा अपनी तरफ से बनाया हुआ नहीं है अकीदा इमामत और यह अकीदा गैबत, इसलिए कि हमारा निजाम बड़ा मजबूत है। क्या कह रहा हूं भाई, निजाम बड़ा मजबूत है हमारा, इसलिए कि गैबत में रहकर भी शान इमामत आश्कार थी, शान इमामत आश्कार थी। कैसे शान इमामत, दिल लगाते रहिए सुनिए। तो वो लिखते थे और वो ले जाते थे नायबीन में से जो भी नायब होते थे, इमाम उन्हें देखते थे, जवाब देते थे, ये लिख लेते थे नीचे और ला के दे दिया करते थे। एक तो ये सूरत हाल थी। अगर ये अकीदा इमामत हमारा अपना बनाया हुआ होता तो यही सिलसिला चलता रहता, दुनिया ये सोच रही थी कि ये अंदर जाते हैं खुद ही सवाल लिखवाते हैं और खुद ही अंदर से जाके सवालों के जवाब लिख ले आते हैं और ताकि लोगों को देते, ये बेवकूफ बनाते हैं। अगर यही सिलसिला चलता रहता कि वो लिख के ले जाते, अंदर से जवाब आते रहते, तो बात समझ में आ रही है। मगर हर बार ऐसा नहीं हुआ, ऐसा भी कारनामा हुआ कि जिससे शाने इमामत आश्कार थी। है हुआ क्या, जब आप खत लिखते हैं, अब खत का मतलब तब तो वो सब हो गया मामला, मगर खत का जमाना कोई 500 साल पुराना नहीं है। आज भी डाक है, यह अलग बात है कि वो लेटर का जमाना खत्म हो गया, मगर डाक तो आज भी है, तवज्जो दे रहे हैं आप। तो उसमें होता यह है कि जब आप कुछ लिखते हैं खत के अंदर, ये लिखा सलाम दुआ खैर, चचा को सलाम कहना, फूफी को सलाम कहना, ये कहना हो गया ना, और ये काम है फला काम है, जब तक आ जाएगा, जब खत तमाम हो गया और जब खत भेज दिया, तो कभी कभी ऐसा भी होता है कि बाद में ख्याल आया कि अरे ये लिखना तो हम भूल ही गए। क्या कह रहा हूं भाई है? ये लिखना तो हम भूल ही गए। चलिए साहब भूल गए तो कोई बात नहीं, आप जब दोबारा खत लिखेंगे तो उसको भी लिख देंगे। ऐसा ही इमाम के दौर में भी हुआ। मैं इसलिए कह रहा हूं कि नाश कीजिए अपनी किस्मत के ऊपर कि क्या शान इमामत आश्कार थी। लोग अपने सवाल लिखते थे, मिसाल के तौर पर एक शख्स ने चार सवाल लिखे इमाम के लिए, कहा कि मौला ये सवाल है, ये सवाल है, ये सवाल है, ये सवाल है, मुझे इन इनके जवाब चाहिए। और आप
जब वो लिख चुके और हुसैन बिन रौ को वो दे चुके जो इमाम के डाकिया हैं और जिनके नाम से आज भी शबे बरात में पानी के अंदर अरीजा डाला जाता है, ये हुसैन बिन रौही के तो नाम से डाला जाता है। एक मरतबा जो वो लिख के दे चुका और वो चला गया इमाम की खिदमत में, इमाम के नायक चले गए, तो इसे याद आया, कहा कि अरे मैंने चार तो सवाल लिख दिए, पांचवा सवाल तो मैं लिखना ही भूल गया। अब ईमानदारी से बताइए कि जब ये भूल गया तो होना तो ये चाहिए था अगली बार जब दूसरा लेटर लिखता है, जब दूसरा लेटर लिखता तो जब उसके अंदर लिख देता ये वाला सवाल, इसी को शाने इमामत कहा जाता है। जब अंदर से हुसैन इब्ने रौ लेटर लेके आए तो चार सवालों के आगे चार जवाब लिखे हुए थे और उसके नीचे लिखा हुआ था ये पांचवें सवाल का जवाब वो है जो तुम पूछना भूल गए थे। अल्लाह अकबर है, इसे इमामत कहा जाता है। ये है इमामत, ये पांचवें सवाल का जवाब वो है कि जो तुम पूछना भूल गए थे, है इमामत है ये। अली जाने की नामी अकीदाए इमामत पर अब दुनिया ने हम पे अंकुश नुमाइयां की, साहब वो हैं तो कहाँ हैं और आते क्यों नहीं हैं, कोई बात कह रहा हूं मैं, कब तक आएंगे आखिर, क्यों नहीं आते हो? आते हैं अलाजल अलाजल कहे जा रहे हो, अरे होते तो आते, मैं क्या कह रहा हूं भाई। ताकि अच्छा ये बताइए, आप जो अपने इमाम को खत लिखते हैं उसका जवाब आता है? हम कहेंगे कि अगर जवाब ना आता तो खत लिखते ही क्यों, आता है जवाब तभी तो हम हर साल लिखते हैं, मगर अपने इमाम का ये हक नहीं है कि साल में एक मरतबा लिखो आप, नहीं जवाब देना पड़ेगा यूसुफ ज़हरा को क़यामत के दिन। और ये आ गए इमाम आपकी जिंदगी में तो इमाम आपसे सवाल करेंगे कि दोस्त जो होते हैं एक दूसरे के, अब तो व्हाट्सएप का जमाना है, अगर एक हफ्ते बाद या 15 दिन के बाद अपने दोस्त को मैसेज आपने छोड़ा व्हाट्सएप पर, तो पलट के एक जवाब आता है कि तुम्हें याद आ गई, कहां थे इतने दिन तक, अरे मैं कोई बात कह रहा हूं, तुम्हें आज हमारी याद आई है। तो ये इमाम भी तो कहेंगे ना कि तुम्हें साल भर में एक ही बार हमारे लिए फुर्सत मिलती थी, अरे वो इमाम है, जब परेशानी हो तो इमाम को खत लिखो, जो मसला हो इमाम को खत लिखो, जो मुसीबत हो अपने इमाम को खत लिखो। तो लोगों ने ये कहा कि साहब आपका खत पहुंच जाता है, जवाब आ जाता है, अपने कहा बिल्कुल आ जाता है। कहा कि साहब वो तुम पानी के हवाले कर देते हो, पानी तो तहरीर का दुश्मन होता, वो तो धुल जाती होगी, वो उन तक पहुंचती कैसे होगी। हमने कहा वो दुनिया के पानी और है जो तहरीर मिट जाए, इसलिए कि मेरा मौला वारिस तथहीर है। क्या कह रहा हूं भाई, वारिस तथहीर है मेरा मौला। कहा कि जवाब आ जाता है, हमने कहा आ जाता है, तवज्जो दे रहे हैं आप। कहा कि कैसे जवाब आता है, अब मैं छोटी सी मिसाल दूं फिर ताकि बच्चे बच्चे समझ जाएं। दिल्ली में एक दवाई मिलती है जो गुजरात में नहीं मिलती, आपसे हमारे ताल्लुकात अच्छे हो गए, दोस्ती हो गई, आपने दिल्ली खत लिखा हमारे नाम और कहा कि मौलाना वहां ये दवाई मिलती है, आप वहां से दवाई भेज दीजिए। आपने भेजा था खत, क्या कह रहा हूं भाई है, आपने भेजा था खत, जवाब में क्या आया, खत आया, वो दवाई आई। अब आप रोना रोने के लिए बैठ जाओ, साहब ये कौन सी बदतमीजी है मौलाना की, हमने तो उन्हें खत भेजा था, उन्होंने दवाई भेजी, खत तो भेजा नहीं। अरे भाई तुम्हें जवाब चाहिए था ना, जवाब तो आ गया, क्या कह रहा हूँ भाई, जवाब तो आ गया, जरूरी थोड़ी कि खत वापस आए, ये दवाई आ गई है तो इसका मतलब है जवाब आ गया। तो अजीज आने के नाम भी इसी तरीके से हम भी अपने इमाम को अपने मसले लिखते हैं तो खत की सूरत में लेटर जाता है, तकमीले तमन्ना की सूरत में जवाब आता है। अगर हमारी दिली तमन्नाएं पूरी हो गई तो जवाब आ गया। काबे साहब कभी आप ये नहीं लगते अपने इमाम को कि आप खैरियत से भी हैं,
हैं कि आप खैरियत से भी हैं, जब कहते हैं कि मौला ये दे दो, जद्दे को मौला ये दे दो, मौला बेटी की शादी होनी है, मौला बच्चे को एग्ज़ाम में पास करा दो, है ना, IAS IAS की तैयारी करा रहा हूँ और ये करा रहा हूँ, आप अपने मौला से कभी ये नहीं पूछते कि मौला आप खैरियत से हैं, ठीक हैं, कहाँ हैं, कब आएंगे। हमने कहा हम ये बिल्कुल लिखेंगे ही नहीं है, हम जब लिखेंगे अपनी हाजात लिखेंगे। हम ये क्यों पूछे कि आप खैरियत से हैं या नहीं है, कहा क्यों, ये तुम्हारी मोहब्बत नहीं है कि आप अपने इमाम से पूछें। कहा कि भैया हमारे पूछने की जरूरत ही नहीं है, इसलिए कि हमें इत्मीनान है कि हमारा इमाम ठीक है, इसलिए कि ये निकलता हुआ सूरज बता रहा है कि इमाम ठीक है, ये डूबता हुआ चांद बता रहा है कि इमाम ठीक है, ये निकलते हुए सैयारे बता रहे हैं कि इमाम ठीक है, ये कायनात का निज़ाम बता रहा है कि इमाम ठीक है। अगर इमाम खैरियत से न होंगे तो कायनात तौबाला हो जाएगी, ये कायनात का निजाम बता रहा है कि इमाम ठीक है। और दे रहे हैं आप, और सुनिए आप, इस अकीदाए गैबत को दुनिया हाथों से जाने ना देना, चाहे जान की बाजी लग जाए, जान जा रही है तो जाने देना, मगर इस अकीदाए इमामत को हाथ से जाने नहीं देना। और दे रहे हैं आप, कहा के पहुंच जाता है खत, आप तो यहां डालते हो ना, साबरमती में भी डालते होंगे लोग, मुझे सभी याद है कौन कौन सी नदियां हैं यहाँ पर, एक जमाने से आ रहा हूँ गुजरात, साबरमती में डाला और वहां पहुंच गया गैबत में। कैसे पहुंच जाता है, ताज्जुब की बात है, ऐसे रुकता क्यों नहीं है रास्ते के अंदर, हाय हाय क्या कह रहा हूँ भाई, तवज्जो दे रहे हैं आप, कि ऐसे कैसे हो सकता है कि इमाम जो है हथियार डालो और वहां मिल जाए। मैं कहूंगा जोश एतराज में, क्या तुम कुरान भी भूल बैठे, अरे ये तो मूसा की माँ से पूछो, जब मूसा को पानी के हवाले किया था तो क्या मूसा मंजिल पे पहुंचे या ना पहुंचे, अरे जब मूसा मंजिल पे पहुंच सकते हैं तो जो फखरे मूसा हो, क्या उसकी मंजिल तक उसकी नजरों से क्या चीज हो जाए भाई, ये हमारा अकीदा हमारा ईमान है। अकीदा गैबत हाथों से ना जाने देना बिल्कुल भी, जान की बाजी लगती है तो लग जाए, घर लुटता हो तो लुट जाए, मगर इस अकीदा गैबत को ये बहुत बड़ा सहारा है इस दुनिया के अंदर, हाथ से ना जाने देना। मैं छोटी सी मिसाल दूंगा इसकी, उसके बाद इबादत कि मैं आखिरी मराहिल की तरफ आना चाहता हूँ। ये सुन लीजिए आप कि एक आदमी है जो जंगल में खड़ा है रात के टाइम, चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा है, कहीं से कोई रोशनी का सुराग नहीं है, थोड़ी दूर पर समंदर बह रहा है, उसकी खौफनाक लहरों की आवाजें आ रही हैं, तेज तूफान चल रहा है, पेड़ दरख्त झाड़ के जो गुद्दे होते हैं टहनियां वो कट कट के गिर रहे हैं, जंगली जानवरों का शोर है, आगे बढ़े तो समंदर खींच ले, पीछे हटे तो जंगली जानवर फड़फड़ाए, इतना खौफनाक आलम है उस जंगल के अंदर कि वो वही टिका खड़ा है एक ही जगह, ना वो आगे बढ़ रहा है और ना वो पीछे हट रहा है। ये मंजर याद रखिएगा, उसके 10 हाथ के फासले पे एक आदमी और है जो खड़ा है, उसके सामने में भी वही मंजर है, वही जंगल का अंधेरा, वही सन्नाटा, वही समंदर का शोर, वही जंगली जानवर की आवाजें, वही तूफान, वही हवाएं, सेम कंडीशन है, मगर वो जो 10 हाथ के फासले पर खड़ा है उसने देखा कि बहुत दूर के ऊपर एक हल्का सा चराग जल रहा है, एक चराग जल रहा है। उसने हिम्मत बटाई जुटाई, कहा कि मुझे चलना चाहिए, वहां कोई हो सकता है, है? अब जैसे ही मैं इरादा किया चलने का, हालांकि लुट जाने का खौफ है, मर जाने का खौफ है, जंगली जानवर फाड़ खा सकते हैं, समंदर अपने अंदर खींच सकता है, मगर इसको इतना बड़ा सहारा यह है कि वो चराग को देख के जा रहा है ताकि मंजिल निजात तक पहुंच तो जाए। तो यही हाल हमारा और पूरी दुनिया का है, पूरी दुनिया, पूरी
ظلمت کے اندھیرے میں ڈوبی ہوئی ہے، کم سے کم ہمارے لیے چراغ غیبت تو ہے۔ صلوات محمد والے محمد پر، چراغ غیبت ہے ہمارے لیے۔ اللہ اکبر، 2500 سال کے عیسیٰ کی غیبت پہ اعتراض نہیں ہے کہ وہ آج تک کیسے زندہ ہیں۔ میں ایمان کی ہمارے غیبت پر دنیا کو اعتراض ہے۔ آخری بات سن لیجیے آپ، غیبت صغرا اور غیبت کبرا۔ غیبت صغرا میں نائبین کے ذریعے مدد ہوئی، غیبت کبرا میں خود امام نے بھی لوگوں سے ملاقات کی ہے، مگر پردے کے ذریعے، چونکہ غیبت کبرا ہے، ظاہر نہیں کر سکتے کہ میں تمہارا امام ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ جب امام آئیں گے اور ہم دیکھیں گے، ہے کتابوں کے اندر کہ ہر آدمی یہی کہے گا کہ ان کو تو ہم نے کہیں دیکھا ہے، کہیں دیکھا ہے۔ تو ارباب ولا پر ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ غیبت کبرا میں سب سے بڑی ملاقات جو ابھی تک ہوئی ہے امام زمانہ سے، وہ ہوئی ہے جناب علی ابن محضیار کی۔ نام یاد رہے گا، علی ابن محضیار۔ انہوں نے کتابوں میں پڑھا تھا کہ مولا ہر سال حج کرنے کے لیے آتے ہیں، ہر سال آتے ہیں امام حج کرنے کے لیے، تو یہ ہر سال حج کرنے کے لیے جانے لگے۔ کہنے لگے میں مولا سے ملاقات، داڑھی سفید ہو گئی روتے روتے، بڑھاپا آ گیا، نوجوانی سے جوانی، جوانی سے بڑھاپا آ گیا، امام سے ملاقات نہیں ہوئی۔ بہت روتے تھے یہ علی ابن محضیار کہ میرے مولا مجھ سے ایک بار زندگی میں ملاقات تو کر لیجئے، دشمن مجھے تانے دیتے ہیں، میرے مولا سنتے رہیے جانے گرامی۔ انہوں نے دیکھا کہ امام حج کرنے کے لیے آتے ہیں۔ علی ابن محضیار اپنا ساز و سامان تیار کرتے تھے اور حج پہ جاتے تھے۔ صفا و مروہ میں دیکھا، سعی میں دیکھا، طواف میں دیکھا، منا میں دیکھا، کہیں مولا دکھائی نہ دیے۔ علی ابن محضیار اپنے گھر واپس آ گئے۔ غربت کا زمانہ تھا، پرانا زمانہ تھا، 1400 سال کے قریب کا زمانہ۔ اس وقت میں کیسے گھر والوں کو دیکھے، بچوں کو دیکھے اور حج پہ جائے، مگر انہوں نے اگلی سال پھر ہمت جٹائی کہ نہیں، اس بار ملاقات نہیں ہوئی ہے تو انشاءاللہ آئندہ پھر ملاقات ہوگی۔ علی ابن محضیار پھر چلے، موسم حج تمام ہو گیا، امام سے ملاقات نہیں ہوئی، نہ مشرق میں ہوئی، نہ میقات پہ ہوئی۔ علی ابن محضیار پھر چلے گئے۔ مسلسل 5 سال علی ابن محضیار، دیکھیے امام چاہیں تو لمحے بھر میں ملاقات کر لیں۔ کیا وجہ تھی کہ ایسا متقی مومن آبی تو زاہد انسان کہ جو فراق مولا میں جنگلوں میں بھٹکتا پھرتا تھا اور روتا پھرتا تھا، اے یوسف زہرا مجھے اپنی مکتی دار کرا دو، کیا وجہ تھی کہ اتنے بڑے آبی تو زاہد سے امام نے اتنا ٹائم لے لیا ملاقات کرنے کے لیے؟ آپ چاہیں تو پل بھر میں امام آپ سے ملاقات کر سکتے ہیں، یہ میں کہہ رہا ہوں آپ سے۔ اب سن لیجئے اس کی وجہ کیا ہے۔ 5 سال جب مسلسل امام سے ملاقات نہیں ہوئی، تو آتے آتے اگلے سال علی ابن محضیار نے یہ دل میں ارادہ کیا کہ اس سال میں حج پہ نہیں جاؤں گا، چونکہ میرا مولا مجھ سے ملاقات نہیں کرتے ہیں، میں بچوں کو بڑی مشکلات میں پورا خرچہ ورچہ دے کے جاتا ہوں۔ یہ ارادہ کر کے رات کو سوئے تھے بستر پر، تو خواب میں ایک نوجوان آیا اور آنے کے بعد بڑا خوبصورت چہرہ تھا۔ کہا کہ اے علی ابن محضیار، اس سال تم حج پہ ضرور آنا، اس لیے کہ تمہارے مولا تم سے ملنا چاہتے ہیں۔ اے علی ابن محضیار، کہتے میری آنکھ کھلی تو میں سمجھا کہ یہ خواب ہے، ہو سکتا ہے کہ خواب ہو، چونکہ میرے دل کے اندر مولا کی تڑپ زیادہ ہے تو میں ارادہ کر کے سورت الخواب میں۔ مگر اس نے کہا کہ امام کی بشارت دی ہے، یہ کوئی خواب نہیں ہو سکتا، یہ خواب نہیں ہو سکتا۔ پھر انہوں نے سامان سفر شروع کیا، تیار کیا۔
आजीम सफर हुए, मक्का पहुंचे। मक्का पहुंचे तमाम अरकान हज तम जो है अंजाम दिए, कुर्बानी भी की, रमिए जमरा भी किया, सब कुछ हुआ, मगर इमाम से मुलाकात नहीं हुई। जब ये अपना सामान बांध के जिस काफिले के साथ में ये थे, पहले काफिला मंजिल ब मंजिल चला करता था, आज यहाँ रुका कल वहाँ रुका, चूँकि वो वसाई नहीं थे, वो एरोप्लेन का ज़माना नहीं था, वो तेज़ रफ्तार सवारियाँ राजधानी जैसी ट्रेनें उस वक्त में नहीं थी, तो मंजिल ब मंजिल रुक के चला करते थे। जब ये अपना सामान साथियों के साथ बांध रहे थे, तो पीछे से आवाज़ आई, है अली इब्ने महज़यार। अब जो अली इब्ने महज़यार ने पलट के देखा, तो वही नौजवान जो ख्वाब में आया था, पहचान गए अली इब्ने महज़यार। कहा कि अपने साथियों से अलग हो जाओ, तुम्हारा इमाम इंतजार कर रहे हैं। अल्लाहु अकबर। अली इब्ने महज़यार ने सामान सफर अलग किया, अपने साथियों से कहा कि चलो आप चलो, मुझे कोई काम है, मैं फला मंजिल पे तुमसे आके मुलाकात करूंगा। अली इब्ने महज़यार कहते हैं कि मैं उस नौजवान के साथ में चला, कुछ देर पैदल चला, उसके बाद में जो एक घोड़ा था किसी मंजिल पर खड़ा हुआ, उस घोड़े पे हम दोनों बैठे, तो जब हम घोड़े से दौड़ रहे थे, दौड़ते दौड़ते पलक झपकते ही मेरी नज़र के सामने एक बयाबान सा चटियल मैदान आया, बिल्कुल मैदान जिसमें तीन तरफ पहाड़ खड़े हुए थे, एक इस तरीके से, एक इस तरीके से, एक इस तरीके से, चौथा पहाड़ नहीं था, और उस मैदान के बीच में एक नूर का खेमा लगा हुआ था, नूर का खेमा लगा हुआ था। अली इब्ने महज़यार कहते हैं कि जब मैंने उस नूर के खेमे को देखा, तो मुझसे आने वाले इमाम के जो गुलाम था, उसने कहा कि अली इब्ने महज़यार तुम यहीं रुको, मैं इजाज़त लेके आता हूँ। वो अंदर गए और जाने के बाद थोड़ी देर के बाद में देखा कि उस शख्स के होठों पे मुस्कुराहट थी। अली इब्ने महज़यार कहते कि मैं समझ गया कि इजाज़त मिल गई है, उसके हंसने से मुस्कुराने से समझ गए, और आने के बाद में कहा कि मुबारक हो अली इब्ने महज़यार, खेमे में चले जाओ, आपका इमाम तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं खेमे के अंदर। अली इब्ने महज़यार कहते हैं कि मेरी पेशानी पे पसीने इतने थे कि मैं शराबोर हो गया शर्मिंदगी से, और मेरा दिल सीने में टकरा रहा था, सीने से टकरा रहा था मेरा दिल, आवाज़ें बड़ी तेज थी मेरे दिल की, और मुझ पर घबराहट इतनी तारी थी कि मैं इमाम से मिलूंगा तो क्या बात करूंगा, अगर इमाम ने मुझसे कुछ पूछ लिया तो मैं क्या जवाब दूंगा। अल्लाह अकबर। इसी को सोचते सोचते खेमे में दाखिल हो गए, नूर के पर्दे हटाते गए, देखा कि आखिरी पर्दा हटाने के बाद एक नौजवान है कि जो अरबी लिबास में बैठा हुआ है, बड़ा खूबसूरत है, जिसके दाहिने रुखसार पे दिल है, पीछे नूर का हाला है, एक मतलब लिबास हाशमी के अंदर बैठा हुआ है, एक मतलब वो समझते हैं, वो समझ गए कि ये मेरे मौला है। एक मतलब अली इब्ने महज़यार कहते हैं कि मौला के कदमों पे गिर गया, पकड़ के मैं इतना रोया, और एक जुमला कहा कि मौला मौला इतना अरसा क्यों लगा दिया मुलाकात में, मौला मैं तो जंगलों की खाक छानता फिरता था। कहा कि ऐ अली इब्ने महज़यार, इसमें हमारी तरफ से कोई कोताही नहीं है, ये कोताही तुम्हारी, हम तो बहुत पहले तुमसे मुलाकात कर चुके होते। कहा कि मौला मेरी कोताही? कहा कि हाँ अली, अब कोताही सुनिए वो क्या है। मौला फरमाते गए अली इब्ने महज़यार, तुम अपने बीवी बच्चों से थोड़ा सा सख्ती से पेश आते हो, थोड़ा सा सख्ती से पेश आते हो, इस चीज ने आज तक हमसे तुमसे तुमको मिलने नहीं दिया। बात समझ में आई कि इमाम कैसे लोगों से मिलते हैं, कैसा होना चाहिए? बरमूडा ट्रायंगल का नाम सुना है, अटलांटिक महासागर, ये बरमूडा ट्रायंगल में कोई और नहीं है, मेरा मौजू इमामत नहीं है, वरना मैं इतने वाकया बयान कर देता कि साबित हो जाता कि मेरा इमाम है वहां पर। सबसे ज्यादा रिसर्च जो मैंने की है वो इमाम आखिरी पे की है, आप बहुत सारी चीजें हैं, इमाम है दुनिया के अंदर है। अली इब्ने महज़यार कहते हैं कि अली ने, इमाम ने मुझे 3 दिन मेहमान रखा, और 3 दिन के बाद मैंने इमाम के पीछे नमाज पढ़ी, इमाम के साथ खाना खाया, इमाम ने मुझे जगहें दिखाई,
उसके बाद जब तीन दिन हो गए तो मेरे मौला ने कहा कि ऐ अली इब्ने महज़ियार, अब तुम चाहो तो जा सकते हो। वो ये कहते हैं कि मैं फौरन समझ गया कि अब ये इजाज़त है कि आप यहाँ से चले जाओ। वो ये कहते हैं कि मैं खेमे से बाहर जब निकला, इमाम ने मुझे कुछ तोहफे भी दिए, अली इब्ने महज़ियार को तोहफे दिए, कुछ ज़्यादा राह दिया। वो कहते हैं कि जब मैं थोड़ी दूर चला तो मेरे दिल में एक तड़प उठी कि न जाने जिंदा रहूं या ना रहूं, एक बार फिर इमाम को देख लूं। वो ये कहते हैं कि अब जो मैंने मुड़ के देखा तो न वो मैदान में पहाड़ियां थी और न वो नूर का खेमा था, सब कुछ गायब हो चुका था। वो ये कहते हैं कि उसके बाद मैं जिंदगी भर तड़पता रहा। अल्लाह अकबर, ये इमामत है। दिल में जगह बनी। अगर मैं ये कह दूँ मिंबर से बैठे बैठे ऐलान कर दूँ मौलाए कायनात आए हैं, सारे कानों दरवाले हुसैन टिकनी में जाके इमाम के कदमों पे गिर जाएंगे, झूमने लगेंगे मौला अली के हाथ, कोई डर नहीं है, कोई खौफ नहीं है। जब नामे अली आता है तो कोई डर खौफ नहीं होता। अगर यो कह दे इमाम हसन आए हैं तो सब जाके दौड़ के लिए पड़ जाओगे। कोई कह दो कि इमाम हुसैन आए हैं तो इमाम तो मेरा खुद ही मजलूम है, सब जाके शिया दौड़ के लिए पड़ जाएंगे। इमाम रजा आ जाए दौड़ के लिए पड़ जाएंगे। एक ही इमाम है जिनसे खौफ तारी होता है, डर लगता है। कह दिया जाए कि इमाम बुला रहे हैं वहां पर तो बदन में लर्जा तारी हो जाएगा। क्यों तारी हो जाएगा? क्योंकि अपने को आदमी खुद जानता है कि मैं कैसा हूं, मैंने क्या किया है क्या नहीं किया है, सब जानते हैं। आएंगे तो इमाम भाई बस ख़त्म कर दी मैंने मजलिस, चूँकि ये रुख मुझे मिल गया तो मैंने इसलिए पढ़ दी, ये बहुत ज़रूरी था भाइयों को, छोटे भाइयों बड़े भाइयों को पढ़ने के लिए। इमाम के लिए रवायत बताते हैं कि इमाम गैबत में है और वो अलम जनाब अब्बास का जो मैदान करबला में जनाब अब्बास के हाथ में था, वो अलम इमाम के पास है गैबत में। वो ज़ुल्फ़िकार अलवी जो खैबर में चली थी, खंदक में चली थी, वो अली, ये तलवार तलवार अलवी उनके पास है। वो अलम सिग्नल है इमाम के लिए कि जिस दिन इसका थरेरा खुद से खुल जाए तो समझ लेना कि तुम्हारे ज़हूर का वक्त हो चुका है। वो थरेरा निपटा हुआ है, जनाब अब्बास के खून के चींटे हैं उस पर। वो इस थरेरे के एक तरफ लिखा हुआ जाल हक वज़ाहक अल्बातिल इन अल्बातिल काना ज़हूरा, आयत कुरान की लिखी हुई उस थरेरे के ऊपर। अल्लाह अकबर। उसके बाद इमाम काबे से चलेंगे। मुझे जहां मंजिल पे आना है मैं खुद पढ़ रहा हूँ मसाइल, मुझे बस सिर्फ सिर्फ मनाए मिलाने दीजिए। इमाम करबला, करबला से कूफे, ये सब जगह जाएंगे। मैंने खुद रिवायत पढ़ी है कि इमाम जब मस्जिद कूफा की उस मेहराब में नमाज पढ़ाएंगे कि जिसमें अली इब्ने अबी तालिब को तलवार लगाई गई थी, नमाज पढ़ाने के बाद मौला जब मिंबर पर बैठेंगे तो मजलिस पढ़ेंगे इमाम हुसैन की, पूरी दुनिया सुन रही होगी, मेरा इमाम साजिर होगा। और जब इमाम फजाइल का रुख बदल के मसाइल की तरफ आएंगे तो उसमें एक जुमला है कि जब आखिरी इमाम मसाइल बयान करते करते बेरिदाई ज़ैनब पर आएंगे तो इमाम मिंबर से कशखा के ज़मीन पर गिर पड़ेंगे और एक जुमला कहेंगे, ऐ मेरी जद्दाए मज़लूमा, हज़ारों नामहरम का मजमा था। अल्लाह हो गए, माशाल्लाह आवाज़ें बुलंद हो गई और आप बिल्कुल आमादा हो गए वसाई सुनने के लिए। तेरी जद्द मज़लूमा हज़ारों नामहरम का मजमा था। वो फौर शाम की असीरी, मैं कुछ नहीं भूला। इमाम तो ज़ियारत नाहिया में खुद फरमाते हैं कि वो सन 61 हिजरी में कभी नहीं भूल सकता, वो माबैन ज़मीन और ज़ीन जो लाशा था, सलाम हो उस शहीद के ऊपर कि जिसका लाशा तीरों पर रुका हुआ था। ये ज़ियारत नाहिया के जुमले हैं, इमाम आखिर ने ज़ियारत पढ़ी है। सलाम हो मेरा उन शहीद लाशों के ऊपर के जो रेगिस्तान करबला के अंदर पड़े पड़े, अरे धूप की वजह से जिन लाशों के रंग बदल गए। अल्लाह हु अकबर, बड़े कर्बनाक जुमले हैं, बड़े दर्दनाक जुमले हैं ज़ियारत नाहिया के। अल्लाह हु अकबर। आज शबे 6 मुहर्रम है, जनाबे ज़ैनब को फुर्सत देना है, जनाबे ओनर मोहम्मद का फुर्सत देना है। रवायतें बताती ये हैं कि जब सुबह से बाजार शहादत गर्म हुआ
तो कभी सईद, कभी ज़ुहैर इब्न कैद, कभी अबू समावा सैदाबी, कभी जनाब शौज़ा, कभी जनाब जुंदा, जब ये अंसार हुसैनी एक एक करके राय खुदा में शहीद होते रहे, तो अब अकरुबा की बारी आई। अकरुबा की बारी में सबसे पहले औलाद अकील आगे बढ़ी।